Hello guys, assalamu alaikum. Welcome back to another new vlog, designing vlog. काइट मेकिंग और डिजाइनिंग भाई साहब आज व्लॉग है इंशाल्लाह बहुत मजा आने वाला है क्योंकि आज करने जा रहे हैं भाई साहब फिर से मेकिंग तो कंप्लीट की हमने, उसके ऊपर जो है रह गया डिजाइनिंग। सो डिजाइनिंग करेंगे इंशाल्लाह, बहुत मजा आने वाला है। और कलर्स यार इतने फेवरेट कलर्स है मेरे, और ऊपर से जर्मन पेपर जो ओरिजिनल ए क्वालिटी का पेपर है। आपका भाई तो भाई साहब ए क्वालिटी पेपर ओरिजिनल पेपर उड़ाता है क्योंकि यार चाहने वाले इतने ज्यादा है, लव करने वाले, सपोर्ट करने वाले। सो लव यू गाइज एवरीवन। सो आप सब सपोर्ट करते हैं, प्यार दिखाते हैं। सो इंशाल्लाह आज के ब्लॉग में जो है आप सभी ने भी इसी तरह से प्यार दिखाना है, ब्लॉग को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है। सो इंशाल्लाह अभी जो है डिजाइनिंग स्टार्ट करते हैं, इंशाल्लाह बहुत मजा आने वाला है। बस टेबल हमारा रेडी है, बस जाते हैं टेबल पे, काइट्स हमारे फुल रेडी है। अब जो है सोचते हैं कि भाई साहब उसके ऊपर क्या डिजाइन करे, और दो डिजाइन करेंगे, जोड़ी बनाएंगे इंशाल्लाह। तो डिजाइनिंग करेंगे उस पे, और मेरा फेवरेट डिजाइन होगा उस पे, कुछ नया करेंगे, यूनिक करेंगे इंशाल्लाह। सो आप सब एंजॉय करें, ब्लॉग को एंड तक देखें, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। लेट्स गो, काम स्टार्ट करते हैं अपना वर्क।
हाँ जी दोस्तों, तो ये थी आपकी बाइक की मेकिंग और डिजाइनिंग। कैसा था आप सब बताएं। फर्स्ट पोजीशन आप किस वाले को देना चाहते हैं, इसको या फिर इसको? इन दोनों का नाम कमेंट में लाजमी बताना है। और यार इसको मैं चेक करूँ, क्या बात है, चेक करें दोस्तों। हाँ, गेमर जिसको बोलते हैं, गेमर गुड्डे यार। फिनिशिंग चेक करें यार, सफाई चेक करें, कितनी प्यारी मेकिंग इसकी हुई है। आप सब के लिए भाई साहब, आप सब लोग को लाइक करते हो, सब्सक्राइब करते हो, जितने मेरे सब्सक्राइबर्स हैं। और इसका देखे यार, फेवरेट डिज़ाइन है मेरा ये। हवा की बड़ी तेज़ चल रही है दोस्तों। इस गुड्डो के गेंद दिखाएंगे इंशाल्लाह इन तेज़ हवाओं में। तो आप सब भी बताएं इंशाल्लाह आप सबका फेवरेट कौन सा है। नेक्स्ट ब्लॉग मेकिंग का होना चाहिए या फिर काइट फ्लाइंग का, कमेंट में ज़रूर बताएं। और इस ब्लॉग को लाइक करना है आप सभी ने। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह न्यू ब्लॉग में नए मेकिंग के साथ। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।